फ्रेंड्स, स्वागत है इस वीडियो में। आज का टॉपिक है नोटिफिकेशन साउंड चेंज कैसे करें। मेरे पास है वीवो फ़ोन और वीवो फ़ोन से नोटिफिकेशन साउंड चेंज करेंगे। फिर हम बता नहीं पा रहे, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको नोटिफिकेशन साउंड चेंज करें, सेटिंग को ओपन करेंगे, इसके साउंड पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन इंटर में क्लिक कर देंगे। मैं प्ले कर दिखा रही हूँ आपको। तो मैं इनमें से आपको जो भी सिलेक्ट करके लगाना है लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं इसलिए सेलेक्ट कर लेती हूँ, तो ऐसे अपने फ़ोन में यहाँ से सेलेक्ट करें, से बैक करें, यहाँ से बैक करें। फ्रेंड्स, ऐसे अपने फ़ोन में जो है नोटिफिकेशन साउंड चेंज करेंगे, जो मैं बताने वाला ऐसे अपने फ़ोन नोटिफिकेशन साउंड चेंज करेंगे। फ्रेंड्स, आई होप आपको नोटिफिकेशन साउंड चेंज करना आ गया होगा। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।